देखिए भाई, आज हम आपको एक खांसी के बारे में नुस्खा देते हैं। बहुत शानदार नुस्खा है। कहीं भाई काली खांसी से, कहीं भाई लंबी खांसी से महीने हो गए, 6 महीने हो गए, ठीक ही नहीं होती। कहीं कुत्ता खांसी से, मतलब खांसी भी कई प्रकार की होती है। भाई कहते हैं मेरे को बलगम ही नहीं आता, सूखी खांसी है, दमा टाइप है, ये है वो है। लेकिन खांसी से, खांसी कितने प्रकार की, कई प्रकार की होती है खांसी। कोई कहता है काली खांसी, कोई कहता है सूखी खांसी, कोई कहता है कि मेरे को बलगम ही नहीं आता है, 6 महीने से है, तो सूखी खांसी। पता नहीं कितने प्रकार की खांसी है। खांसी का एक बड़ा शानदार नुस्खा और घरेलू नुस्खा देते हैं आपको, बहुत बढ़िया। बनाने का भी तरीका बताते हैं, उसके मात्रा में बताते हैं। आप कम से कम 250 ग्राम चना लीजिए, सूखा चना। देखिए ये चना है, ये चने होते हैं। ये चने लेके और इनको इसमें जैसे किसी छोटे बर्तन में मिट्टी का में लिए, ये है। और आँख का दूध ऐसे ये निकलता है, ये आँख है, ये आँख है, इसमें ऐसे निकलेगा। और ऐसे इसको भिगोइए अच्छी तरह, कम से कम इसको, इसके अंदर ये डूब जाए अच्छी तरह, फूल जाए। फूलने के बाद में इसको छाया में सुखाइए, थोड़ा सा छाया में सुखा के, और मिट्टी के बर्तन के अंदर डालिए, छोटा बर्तन हो। उसको फिर आग में, उपले की आग में, मतलब उपलों में दबा के ये दूध में अच्छी तरह भिगो लिया। और भिगोने के बाद में जब ये भीग जाए, मिट्टी का छोटा बर्तन, ये आपको बता दिया, ज्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए। इसको ऐसे ऊपर ढक्कन लगाइए, ढक्कन लगा के इसको कपड़ मिट करना है। कपड़ मिट क्या होता है? या तो मलतानी या पीली मिट्टी के अंदर सूती कपड़ा इसके किनारी पे को लगना चाहिए ऐसे। एक बार लगा दिया, सुखा कर दोबारा फिर 3 कपड़ मिट करके इसको ऐसे रखना है। करके दिखाता हूँ आपसे। ये गोसा लिया, ऐसे रखा, इसके चारों तरफ ऐसे गोसे लगा दो। कहीं कहीं गोसे वो अंदर जड़ना है, काफी बट लगाना पड़ेगा बोडा। उसको बट लगा कर उसमें आग लगाइए। तेल नहीं डालना मिट्टी का, इसके अंदर गंध हो जाएगी। ये लगाइए ऐसे, ऐसे लगाता रहिए, ऐसे खूब चारों तरफ से। अच्छी तरह लगाना है, बंद हो जाए चारों तरफ से, कच्चा नहीं रहना। चाहे इससे भी डबल लगो। और इसमें मिट्टी का तेल बिल्कुल नहीं डालना, कोई पेट्रोल नहीं डालना। इसके अंदर वैसे आग रखिए, एक गोसे की बजाय नीचे 2 उपले लगा सकते हैं नीचे, ताकि नीचे से कच्चा ना हो। वो भी ऐसे ये लगा नहीं है, लगाकर ऐसे लगाइए, ऐसे लगा कर फिर रख दे, और फिर इसको दबा दे। कच्चा नहीं रहना चाहिए। अच्छी तरह लगाइए, अच्छी तरह, अच्छी तरह लगा कर पूरा, इसमें आग लगाई, ये भस्म हो जाएगी। कम से कम 12 घंटे के अंदर अगले दिन इसको छेड़िए। इसको फिर हटा के आराम से इसको निकालिए। निकाल के जो अंदर चने हैं उनको रगड़ के कंच की शीशी के अंदर रखिए। एक बड़े आदमी की खुराक 1-1.5 चम्मच शहद, देसी हो तो बहुत बेहतर है, छोटी मक्खी का, नहीं तो फिर पहाड़ी का भी हो चाहे। कहीं वो भी ना मिले तो फिर डाबर का लेना पड़ेगा। 1-1.5 चम्मच शहद, 1-1.5 रत्ती, यानी ग्राम कह ले, उसको लेके और उस शहद के अंदर मिक्स करके उसको चाटना है दिन में 2 बार, सुबह शाम। अगर ताकत हो, उठे तो 3 बार भी ले सकता है। खांसी जड़ मूल से समाप्त, फेफड़े को अंदर से बलगम को साफ करने में सबसे बेस्ट नुस्खा है ये, बहुत बढ़िया। खांसी बच्चा है
तो उसको एक आधी रत्ती, छोटा बच्चा है तो आधी रत्ती, थोड़ा सा शहद। आधी रत्ती जानते हो, चरमठी जिसको गुमची बोलते हैं, उसका आधा।